हेलो मॉम्स एंड डैड, वेलकम अगेन टू बी अ मॉम फैमिली। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर बेबीज को कोल्ड एंड कफ हो जाता है तो ऐसे में हमको उनको कौन से फूड देना चाहिए, क्योंकि जब बच्चों को कोल्ड एंड कफ होता है तो उनकी एपिटाइट बहुत ज्यादा कम हो जाती है, यानी कि भूख कम हो जाती है और वो हर चीज को रिफ्यूज करते हैं, कुछ भी खाना नहीं चाहते हैं। तो एज अ पेरेंट हम लोग बहुत ज्यादा वरीड हो जाते हैं। और इस केस में क्या होता है, जब बेबी कुछ खाना नहीं चाहेंगे तो बेबी का जो इम्यूनिटी है, जो उनकी बहुत सारे इन्फेक्शन से फाइट करने की एबिलिटी होती है, वो स्लो डाउन हो जाती है। तो ये एज अ पेरेंट्स हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम ऐसे कौन से फूड बेबीज को दें जो इजीली बेबी जो है वो डाइजेस्ट कर ले और उनसे जो है इम्यूनिटी बूस्ट हो और वो बहुत सारी इन्फेक्शन से फाइट कर पाए। तो इस वीडियो में हमने वही चीजों की लिस्ट बनाई है। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफी इंफॉर्मेटिव रहेगी। अगर रहे तो प्लीज लाइक बटन पे जरूर क्लिक करिएगा और मेरे चैनल को जो रेड बटन है उसे ग्रेस जरूर करिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम आपसे बात कर लेते हैं वो लिस्ट जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम बिलो 6 मंथ बेबीज की, यानी कि न्यू बॉर्न बेबी या फिर जो 6 महीने से छोटे बच्चे हैं उनके लिए। तो उसमें आप और कुछ नहीं दे सकते, ब्रेस्ट मिल्क ही बेटर है। ब्रेस्ट मिल्क, क्योंकि इसमें इतने ज्यादा न्यूट्रिशन होते हैं जो आपके बेबी की इम्यूनिटी को भी बूस्ट करते हैं और बहुत सारे इन्फेक्शन से भी फाइट करते हैं। ऐसे केस में क्या होता है, मान लीजिए आप ब्रेस्ट मिल्क के साथ में फॉर्मूला भी साथ में कंटिन्यू किए हुए हो, क्योंकि 6 मंथ के बाद कुछ जो मदर होती है, मान लीजिए वर्किंग मदर है या फिर कोई प्रॉब्लम की वजह से वो ब्रेस्ट मिल्क नहीं बेबी को दे सकती, तो वो साथ में कंटिन्यू भी करती है फॉर्मूला मिल्क को। तो अगर बेबी को कोल्ड एंड कफ है तो ये मेरा रिकमेंडेशन है कि उस टाइम के पीरियड में, यानी कि कोल्ड एंड कफ के दौरान आप बेबी को सिर्फ ब्रेस्ट मिल्क ही दीजिए, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा ऐसी एंटीबॉडीज होती है जो बहुत सारे इन्फेक्शन से फाइट कर लेती है। लेकिन इन केस अगर किसी फीमेल के साथ प्रॉब्लम है, वो ब्रेस्ट मिल्क नहीं दे सकती हैं, तो आपको सिर्फ फॉर्मूला मिल्क पे ही जाना है। इसके अलावा और कोई मिल्क आपको अपने बेबी को नहीं देना है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ कि अगर बेबी 6 मंथ अबव है तो ऐसे में हमको उसको क्या देना चाहिए। कोशिश करें ब्रेस्ट मिल्क 2 ईयर्स तक अपने बेबी को जरूर दें, क्योंकि मैंने भी अपने बेबी को जब कंप्लीट 2 ईयर हो गए थे तब तक मैंने बेबी को ब्रेस्ट मिल्क दिया ही है। इसके अलावा आप क्या दे सकते हैं उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। इसमें नंबर 1 पे आता है बरले वाटर, यानी कि जौ का पानी। जौ का पानी कोल्ड कफ एंड फीवर के लिए बहुत अच्छी रेमेडी है। इसको आप मस्ट इंक्लूड करिए अपने बेबी की डाइट में। अगर बेबी को कोई ग्लूटेन से कोई इन्फेक्शन है, कोई एलर्जी है या आपकी फैमिली हिस्ट्री में ऐसा कुछ भी है तो प्लीज आप इसको अवॉइड करिए। अदरवाइज आप बरले वाटर अपने बेबी को दे सकते हैं। नेक्स्ट वन इज एप्पल प्यूरी। एप्पल प्यूरी में ये सबसे इजीली डाइजेस्ट होता है, बेबी के फर्स्ट फूड में हम इसको इंक्लूड करते हैं, तो ये बहुत अच्छा सोर्स है। इससे बेबी हाइड्रेट भी रहता है और ये इजीली डाइजेस्ट हो जाता है, इसीलिए आप एप्पल सॉस या फिर एप्पल प्यूरी को जरूर अपने बेबी को दीजिए। नेक्स्ट वन इज राइस वाटर, यानी कि चावल का पानी। चावल के पानी में ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो बेबीज के कोल्ड एंड कफ के जो भी इन्फेक्शन होता है उसे दूर करती हैं। नेक्स्ट इज स्वीट पोटैटो, यानी कि शकरकंदी। शकरकंदी में ऐसी नेचुरल प्रॉपर्टीज होती हैं, ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जो बेबीज की इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। इसीलिए अगर आपके बेबी को कोल्ड एंड कफ है तो उसको मैश्ड स्वीट पोटैटो यानी कि शकरकंदी या फिर प्यूरी बना के आप अपने बेबी को दे दीजिए। नेक्स्ट वन इज कैरेट यानी कि गाजर। गाजर में बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं जो बहुत सारी बैक्टीरिया को, बहुत सारे वायरस को किल करती हैं और बेबी की इम्यूनिटी को बूस्ट करती हैं। इसीलिए कैरेट का आप सूप दे दीजिए, कैरेट की प्यूरी बना के दे दीजिए, या फिर कुछ भी आप कैरेट का बना के अपने बेबी को 6 मंथ प्लस बेबी को दीजिए। उसको कोल्ड एंड कफ में बहुत हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट इज पोमीग्रेनेट जूस, यानी कि अनार का जूस। इसमें भी बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज होती है जो कि कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत अच्छी है। लेकिन आप ध्यान रखें, जब भी बेबी को दे तो आधा पानी और आधा जूस ही मिक्स करके दे। पानी हल्का गुनगुना हो वो अच्छा रहता है। इसके साथ में अगर आप पोमीग्रेनेट के जूस में ब्लैक पेपर पाउडर, यानी कि काली मिर्च का पाउडर या फिर जिंजर पाउडर, अदरक का पाउडर थोड़ा सा डाल के दे तो वो बेबी के लिए और भी अच्छा होता है। नेक्स्ट वन इज मूंग दाल का पानी या मूंग दाल का पॉरेज बना के अपने बेबी को दीजिए। मूंग दाल की खिचड़ी भी बना के आप दे सकते हो। मूंग दाल बहुत ही हेल्दी होती है। आप अगर बेबी को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हर कोई इजीली आपको एडवाइस करता होगा कि मूंग दाल की खिचड़ी बना के दे दीजिए, क्योंकि वो बहुत इजीली डाइजेस्ट होती है। इसीलिए आप मूंग दाल का पॉरेज या कोई भी चीज बना के अपने बेबी को दीजिए, वो कोल्ड एंड कफ में बहुत हेल्पफुल रहेगा। नेक्स्ट वन इज कर्ड राइस। अब आप बोलोगे कर्ड
कर्ड राइस यानी कि कर्ड खट्टा होता है, दही खट्टा होता है, तो हम अपने बेबी को नहीं देना चाहिए। लेकिन लास्ट वीडियो में हमने आपसे डिस्कस किया था कि ये सिर्फ एक मिथ है, इसमें बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं। तो कर्ड आप अपने बेबी को दे सकते हैं, कर्ड राइस यानी कि दही चावल आप अपने बेबी को दे सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि दही को देते टाइम आप ध्यान रखिए कि उसमें हल्का सा जिंजर यानी कि अदरक का पाउडर आप डाल दीजिए, ब्लैक पेपर पाउडर आप डाल दीजिए, तो उससे जो उसका जो भी इफेक्ट है और भी ज्यादा बढ़ जाता है, बहुत अच्छा बन जाता है वो बेबीज के कोल्ड एंड कफ के लिए। लेकिन इस चीज का भी ध्यान रखें कि कर्ड जब भी आप दें तो वो रूम टेम्परेचर पे ही दें, उसके साथ में वो ज्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट वन इज साबूदाना पॉरेज। साबूदाना बहुत हेल्दी होता है, ये बहुत अच्छा सोर्स है स्टार्च का जो बेबी को एनर्जी प्रोवाइड करता है, इसीलिए साबूदाना की खीर बना के, साबूदाना का पॉरेज बना के आप अपने बेबी को इजीली दे सकते हैं। नेक्स्ट इज ब्रोकली। ब्रोकली में बहुत ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, ये बेबीज के लिए बहुत अच्छा है, इवन हम एडल्ट्स के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा होता है। तो ब्रोकली को अपनी बेबी की डाइट में मस्ट ऐड कीजिए, इसमें ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो बेबी की इम्यूनिटी को बहुत ज्यादा बूस्ट करती है। जब इम्यूनिटी बूस्ट होगी तो वो इन्फेक्शन से ऑटोमेटिक फाइट कर ही लेगी, इसीलिए ब्रोकली को मस्ट ऐड करिए बेबी की डाइट में। नेक्स्ट वन इज टोमेटो सूप। टोमेटो में बहुत ज्यादा विटामिन सी होता है, जिस भी चीज में विटामिन सी होता है वो इन्फेक्शन से फाइट करने के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, इसीलिए आप टोमेटो सूप अपने बेबी की डाइट में ऐड करिए। नेक्स्ट वन इज पोटैटो। पोटैटो बेबीज को बहुत पसंद होता है, पोटैटो को बॉईल करके उसको मैश करके अपनी बेबी को आप इजीली दे सकते हैं। नेक्स्ट वन इज दलिया पॉरेज। दलिया भी बेबीज को, जब बेबी सिक होते हैं तो उसमें दिया जाता है, लेकिन ध्यान रहे उसमें आपको मिल्क ऐड नहीं करना है, आप पानी में बना के दीजिए, वो इजीली डाइजेस्ट हो जाता है। नेक्स्ट वन इज साइट्रस फ्रूट यानी कि खट्टे फल। खट्टे फल आपको हर कोई मना करता होगा कि आप ऑरेंज जूस मत लीजिए, आप लेमन जूस मत लीजिए, उससे बच्चों को और ज्यादा सर्दी खांसी बढ़ जाएगा, लेकिन ये सिर्फ एक मिथ है। साइट्रस फ्रूट में बहुत ज्यादा विटामिन सी होता है, जो कि बहुत सारी जो सेल डैमेज हो जाती हैं अगर म्यूकस थिन होते टाइम पे, तो उनको ये प्रिवेंट करके रखता है। तो आपको साइट्रस फ्रूट बेबीज को अगर कोल्ड एंड कफ है तो आप इजीली दे सकते हैं। इसमें ध्यान रहे थोड़ा सा अगर ब्लैक पेपर पाउडर आप मिला देते हो तो वो बहुत अच्छा होता है, या फिर जिंजर पाउडर आप थोड़ा सा मिक्स कर दीजिए तो वो बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट वन इज टर्मरिक मिल्क यानी कि हल्दी वाला दूध। ये बहुत ही इफेक्टिव होता है कोल्ड एंड कफ के लिए। अगर आप इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल लेते हो थोड़ा सा एक पिंच, तो आप ये एक्ट करता है एज ए एंटीबायोटिक्स, इसीलिए अगर बेबी को कोल्ड एंड कफ है तो आप इसको टर्मरिक मिल्क को यानी कि हल्दी वाले दूध को थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल के अपने बेबी को दीजिए। लेकिन ये सिर्फ आप 1 साल प्लस बेबी को दे सकते हो, क्योंकि उससे पहले हम बेबी को कोई भी काउ मिल्क नहीं देते हैं या भी कोई भी एनिमल मिल्क नहीं देते हैं। नेक्स्ट वन इज मशरूम सूप। मशरूम सूप बना के अपने बेबी को दीजिए, लेकिन ये सिर्फ 1 साल से ऊपर वाले बच्चे को आपको देना है। इसमें बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो कोल्ड एंड कफ के इन्फेक्शन से फाइट करती हैं, इसीलिए मशरूम सूप आप इजीली अपने बेबी को दे सकते हैं। नेक्स्ट वन इज पोहा। पोहा इजीली डाइजेस्ट हो जाता है, इसलिए आप कोल्ड एंड कफ में अपने बेबी को दे सकते हैं। नेक्स्ट इज विटामिन सी रिच फ्रूट या फूड जो भी है वो अपने बेबी को दीजिए, क्योंकि ये बेबी की बॉडी में जो एंटीबॉडीज है उनका प्रोडक्शन को बढ़ाता है, व्हाइट ब्लड सेल्स को बढ़ाता है, जो कि बहुत सारे इन्फेक्शन से फाइट करते हैं। यानी कि ओवरऑल ये आपकी बेबी की इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। लेकिन इसीलिए अगर कोल्ड एंड कफ है तो बहुत जल्दी रिकवर करता है अगर आप बेबी को विटामिन सी से फुल फ्रूट को या फिर फूड को देते हो तो। नेक्स्ट वन इज तुलसी वाटर। तुलसी का पानी जो 6 मंथ प्लस बेबीज को आप दे सकते हो। आप कुछ जो पत्तियां हैं तुलसी की ले लीजिए और आधे लीटर पानी में उसको 5 मिनट तक बॉईल कर लीजिए। उसके बाद 6 मंथ प्लस बेबी को आप दे दीजिए। बच्चे की जो भी थ्रोट इन्फेक्शन है या फिर कोल्ड एंड कफ में बहुत हेल्प मिलती है। नेक्स्ट वन इज अजवाइन वाटर। अजवाइन वाटर बहुत अच्छा है, कैरम सीड का वाटर बहुत हेल्पफुल होता है, ये आपको बहुत सारे लोग रिकमेंड भी करते होंगे। 6 मंथ प्लस बेबी को अजवाइन पानी आप दे सकते हो, जो भी कंजेशन है चेस्ट में उसे ये कम करता है, इसीलिए आप ये फूड जो भी मैंने लिस्ट आपको बताई है इजीली अपने बेबीज को दे सकते हैं। आइए अब मूव करते हैं कि क्या टिप्स हैं जब भी बेबी को कोल्ड एंड कफ है तो हमको किन चीजों का बहुत ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। इसमें सबसे पहले मैं कहूंगी कि जो भी फूड अपने बेबी को दे एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। बेबीज को अगर बहुत ज्यादा कोल्ड एंड कफ है तो उसके साथ में वीजिंग भी बहुत ज्यादा हो रहा है, उसके साथ में बेबीज के ईयर पेन भी हो रहा है, तो ऐसे में
फ़ौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, होम रेमेडी पे भरोसा ना करें। नेक्स्ट वन इज, अगर बेबी 6 मंथ से बिलो है, 6 महीने से छोटा है, तो उसे सिर्फ ब्रेस्ट मिल्क ही दीजिए। उसमें बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो बहुत ही हेल्पफुल होती हैं। इवन अगर आप साथ में फार्मूला भी दे रहे हो तो कुछ दिन के लिए आप फार्मूला को स्टॉप कर दीजिए, लेकिन अगर किसी वजह से कोई प्रॉब्लम है, आपको सिर्फ फार्मूला ही देना है, तो सिर्फ फार्मूला ही दीजिए, इसके अलावा कोई मिल्क नहीं दीजिए। नेक्स्ट है कि 6 मंथ प्लस अगर बेबी है आपका, तो ऐसे में जो बेबी अगर किसी चीज़ को मतलब आप ज़्यादा फोर्स मत कीजिए। अगर किसी चीज़ को रिफ्यूज़ कर रहा है तो उसको आप मत दीजिए, बहुत ज़्यादा फोर्स मत कीजिए, उसे फ्रिक्वेंट मील दीजिए, ज़्यादा बार दीजिए, थोड़ा थोड़ा दीजिए। नेक्स्ट इज, अगर आपके बेबी को डॉक्टर ने ORS सजेस्ट किया है, प्रिस्क्राइब किया है, तो आप ORS दीजिए बेबी को, क्योंकि वो जो भी डिहाइड्रेशन है उसको दूर करेगा, बेबी को हाइड्रेट रखेगा। हाइड्रेट रखने के लिए आप बेबी को डिफरेंट फ्रूट जूस बना के दे सकते हो। आप वाटर 6 मंथ प्लस बेबी को आप दे सकते हैं। अगर 6 मंथ से बिलो है तो उसकी वाटर की रिक्वायरमेंट ब्रेस्ट मिल्क से ही फुलफिल हो जाती है। इसके साथ में आप कोकोनट वाटर अपने बेबी को 6 मंथ प्लस बेबी को दे सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, अगर बेबी को प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, रिकवरी नहीं हो रही है, तो ईजिली अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। 6 मंथ से छोटे बच्चों पे कोई भी एक्सपेरिमेंट मत करें। जैसे भी हो, कुछ भी हो, अपने डॉक्टर से इमीडिएटली कंसल्ट करें, जो आपको वो सजेस्ट करें आप उसको फॉलो करें। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव रही होगी। बहुत सारी जो भी डाउट है वो क्लियर हो गए होंगे। अगर हो गए हो तो प्लीज़ लाइक बटन पे क्लिक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मुझे लिख के ज़रूर भेजा करिए। आप कमेंट नहीं करते हो तो कमेंट ज़रूर करें। जो भी आपके माइंड में क्वेश्चन है, जिससे भी रिलेटेड है, आप मुझे कमेंट करके लिख सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करें, जो रेड बटन है उस पर क्लिक करें, उसके साथ में एक बेल आइकन भी होता है, उसे हिट कर दीजिए, क्योंकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका जो भी नोटिफिकेशन है आप तक पहुंच जाए और इजीली आप सारी वीडियो देख पाएँ इस चैनल के थ्रू, बहुत सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर पाएँ। देन बी हेल्दी, बी सेफ, हैव अ गुड डे, बाय बाय। अपना बहुत ख्याल रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग बी अ मॉम चैनल। बाय बाय।